ધરપકડ કરેલા મુખ્યમંત્રી અરવિંદ કેજરીવાલ માટે સરકાર મંત્રી આતિશીને મોકલી દેવામાં આવી છે દિલ્હી રાઉનની કોર્ટે મુખ્યમંત્રી અરવિંદ કેજરીવાલના રિમાન્ડ પર પોતાનો ચુકાદો આપ્યો હતો કોર્ટે અરવિંદ કેજરીવાલના અઠ્યાવીસ માર્ચ સુધી ઈડીને રિમાન્ડ આપ્યા છે કોર્ટની અંદર મીડિયા સાથે વાતચીત દરમિયાન કેજરીવાલે કહ્યું હતું કે

આ સવાલના જવાબમાં તેમણે કહ્યું કે હું બિલકુલ ડરતો નથી તેઓ જે ઈચ્છે તે માટે હું સંપૂર્ણપણે તૈયાર છું તેમનો ઉદ્દેશ્ય પૂછપરછ કરવાનો નથી માત્ર જાહેર સમર્થનની બાબતનો છે કેજરીવાલને દારૂ કૌભાંડનો કિંગપીંગ કહેવામાં કે નીતિ ઘણા સ્તરોમાંથી પસાર થઈ છે કાયદા સચિવ નાણાં સચિવ બધાએ સહી કરી એલજીએ પણ હસ્તાક્ષર કર્યા હતા સમજાતું નથી કે માત્ર કેજરીવાલ અને સિસોદિયા કેવી રીતે જાળમાં ફસાયા ગુરુવારે સાંજે દસમીએ સમન્સ લઈ દસમી દસમીએ દસમી સમન્સ લઈને ઈડીની ટીમ અચાનક કેજરીવાલના ઘરે પહોંચી હતી અને લગભગ બે કલાક સુધી તેમની પૂછપરછ કર્યા બાદ તેમને લીકર પોલિસી કેસ પર ધરપકડ કરી હતી ત્યારબાદ તેમને રાહુલ કોર્ટ પર રજૂ કરવામાં આવ્યા હતા તો जी રીતે અરવિંદ કેજરીવાલે ધરપકડ બાદ दिल्ली सरकार ना मुख्य दिल्ली ना मुख्यमंत्री तरीके जेल माथी पहलो आदेश जारी करे तो ने ते जल मंत्रालय ना संदर्भ मा तो कल जब ये कागज उनकी डायरेक्शंस के साथ मेरे पास आया तो मेरी आंखों में आंसू आ गए मैंने सोचा कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो इतनी विकट परिस्थिति में जब उनको गिरफ्तार कर लिया गया है उनको कैद कर लिया गया है जब उनको पता नहीं है कि वो जेल से बाहर कब आएंगे कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपने बारे में ना सोचकर दिल्ली वालों के बारे में सोच रहा है कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपनी इतनी बड़ी तकलीफ के बारे में ना सोचकर दिल्ली वालों की छोटी छोटी पानी और सीवर से जुड़ी समस्याओं के बारे में सोच रहा है ऐसा व्यक्ति सिर्फ अरविंद केजरीवाल ही हो सकता है क्योंकि अरविंद केजरीवाल अपने आप को सिर्फ दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं मानते हैं वो दिल्ली के दो करोड़ लोगों को अपना परिवार मानते हैं उन्होंने नौ सालों से दिल्ली की सरकार को ऐसे चलाया है जैसे कोई अपने परिवार की देखरेख करता है उनके लिए दिल्ली वाले सिर्फ इनके वोटर नहीं हैं वो दिल्ली वालों के लिए सिर्फ मुख्यमंत्री नहीं हैं वो दिल्ली के हर व्यक्ति को अपने परिवार का सदस्य मानते उन्होंने दिल्ली की सरकार को एक बेटे की तरह एक भाई की तरह एक पिता की तरह चलाया है और यही कारण है कि आज इतनी मुश्किल परिस्थिति में होते हुए भी वो अपने परिवार के बारे में सोच रहे हैं हर दिल्ली वाले के बारे में सोच रहे हैं मैं भारतीय जनता पार्टी को भी ये बताना चाहती हूँ क्या आप अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकते हैं आप अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल सकते हैं लेकिन जो अरविंद केजरीवाल का दिल्ली वालों से प्यार है जो अरविंद केजरीवाल का दिल्ली वालों के प्रति जिम्मेदारी का भाव है आप उसे कैद नहीं कर सकते उनके दिल्ली वालों के प्रति समर्पण को कैद नहीं कर सकते तो अरविंद केजरीवाल जी ने बतौर जल मंत्री मुझे अपनी ईडी कस्टडी से निर्देश भेजे हैं जो मैं आप लोगों को पढ़ के सुना रही हूं अरविंद केजरीवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याएं हो रही हैं इसे लेकर मैं चिंतित हूं चूंकि मैं जेल में हूं इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मियां भी आ रही हैं जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतजाम कीजिए मुख्य सचिव समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरह की परेशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंत और समुचित समाधान होना चाहिए जरूरत पड़ने पर उप राज्यपाल महोदय का भी सहयोग लें वे भी आपकी जरूर मदद करेंगे अरविंद केजरीवाल आज भी गिरफ्तार होने के बाद भी अरविंद केजरीवाल जी सिर्फ दिल्ली वालों के बारे में सोच रहे हैं दिल्ली वालों के कामों के बारे में सोच रहे हैं और आज मैं अरविंद केजरीवाल जी की तरफ से आपको यह आश्वस्त करती हूं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी आज भी दिल्ली की पूरी व्यवस्था को निगरानी में रख रहे हैं और दिल्ली